संजय गांधी पर्यावरण मिशन शुरू कर रही है, जबकि आपने नर्मदा सेवा यात्रा के तहत 6 करोड़ पौधे रोपे थे। ये कहते हैं कि 5 करोड़ पौधे हर साल लगाएंगे। देखिए, ये अजीब तरह की टेंडेंसी है सरकार की। पुरानी सरकार की सब योजनाएं तहस नहस कर दो, बंद कर दो, तीर्थ दर्शन का पैसा घटा दो, लैपटॉप मत दो, बच्चों को स्मार्टफोन मत दो। आप देखेंगे धीरे धीरे करके अब पेड़ लगाने का काम आज से नहीं, कई वर्षों से जारी है। और हमने हरियाली महोत्सव के रूप में उस अभियान को प्रारंभ किया था। उसका नाम बदल दो, समाधान ऑनलाइन बंद कर दो। फिर हमारी जो सीएम हेल्पलाइन थी वो बहुत प्रभावी थी जनता की समस्याओं के समाधान में, उसको बंद किया जा रहा है। संबल को बंद किया जा रहा है। अब ये बंद करके ये तो गरीबों को बर्बाद करने का काम करेंगे। बच्चों के साथ भी अन्याय हो रहा है और गरीबों के साथ भी, किसानों के साथ भी, माताओं बहनों के साथ भी ये सरकार अन्याय कर रही है, न्याय नहीं। सर, राहुल गांधी ने कांग्रेस वित्त आयोग ने सोनी आईडी पकड़ मुझे लगता है कि देश में प्राकृतिक संसाधनों पर अधिकार सबका है, लेकिन अक्सर हमने ये देखा है कि आजादी के बाद कुछ राज्य विकास की दौड़ में काफी आगे निकल गए हैं, कुछ राज्य पीछे रह गए हैं। पर कैपिटा इनकम देखें, सिंचाई के साधन देखें, सड़कों का एवरेज देखें, रेलवे का एवरेज देखें, कनेक्टिविटी देखें, सभी मामलों में तो जरूरत इस बात की है कि ऐसे राज्यों को भी ढंग से न्याय मिले। अब मध्य प्रदेश जैसे राज्य, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, प्राकृतिक संसाधन यहाँ है, मिनरल्स हमारे यहाँ है, खनिज हमारे यहाँ, लेकिन ये खनिज का लाभ पूरा हमें नहीं मिलता, क्योंकि यहाँ से निकलते हैं और कहीं जाते हैं, प्रोसेस होते हैं, और मेजर मिनरल्स पे राज्यों का अधिकार नहीं है। इसलिए ऐसे राज्य जिनके पास प्राकृतिक संसाधन है पिछड़ गए हैं, जहाँ गरीबी ज्यादा है, ट्राइबल पॉपुलेशन है, एससी पॉपुलेशन है और आमतौर पर भी गरीबी है, इनको संसाधनों में अधिक हिस्सा मिलना चाहिए। ऐसा फार्मूला बनना चाहिए, तभी हम गरीबी का उन्मूलन कर पाएंगे। माननीय प्रधानमंत्री जी ने अनेकों लोकप्रिय योजनाएं गरीबों के लिए बनाई, लेकिन 15th फाइनेंस कमीशन अगर ऐसा फार्मूला बनाता है तो इन राज्यों को लाभ होगा। दूसरा, मुझे लगता है कि पर्यावरण आज दुनिया की चिंता का विषय है। प्रधानमंत्री जी भी पर्यावरण के लिए बहुत सचेत हैं। उन्होंने जोर दिया है कि कैसे पानी बचाएं, पर्यावरण बचाएं। मध्य प्रदेश जैसे राज्यों के पास, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, झारखंड, इनके पास फॉरेस्ट कवर काफ़ी है। मध्य प्रदेश में 30%। हम अपने जंगलों के द्वारा दुनिया में पर्यावरण बचाने का काम कर रहे हैं। लाभ पूरी दुनिया को मिल रहा है, लेकिन इन राज्यों को नुकसान होता है। नुकसान इसलिए होता है कि हमारे पास जंगल है तो कोई सिंचाई की योजना नहीं बन सकती वहाँ। अगर बनानी हो तो उसके बदले में पर हेक्टर लाखों रुपए की राशि जमा करनी पड़ती है। फॉरेस्ट और एनवायरमेंटल क्लियरेंस में कई दिन लगते हैं, कई बरस लग जाते हैं। ऐसे राज्य और पिछड़ जाते हैं। तो मैंने ये आग्रह किया है कि ऐसे राज्य जिन्होंने फॉरेस्ट कवर बचा, अपने जंगल बचा के रखे हैं, उनको प्राकृतिक, जिनके पास अधिक जंगल है, उनको अतिरिक्त लाभ देना चाहिए। ऐसा फार्मूला 15th फाइनेंस कमीशन बनाए, खनिज का भी हमको लाभ मिले, गरीबी के आधार पर भी हम सेवा करके गरीबी कैसे दूर कर पाएं, वैसे फार्मूले को बनाया जाना जरूरी है। मैंने ये भी कहा है कि योजनाएं अगर बनती हैं, जब मैं सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम में शेयर क्या हो, फंडिंग पैटर्न क्या हो राज्यों का और केंद्र का, उसका भी मैं अध्यक्ष था। मुख्यमंत्री के नाते प्रधानमंत्री जी ने बनाया था, तब कई सिफारिशें मैंने की थी। उसमें यह कहा था कि योजना दो हिस्सों में बांटो, एक कोर स्कीम्स जो सब राज्यों में लागू की जाएगी, जैसे पानी का मामला है, पेयजल का मामला है, या बिजली पहुंचाने का मामला है, बुनियादी चीजें हैं, अनेकों चीज़ उसमें आती है, लेकिन कुछ को ऑप्शनल रखा जाए, क्योंकि हर स्कीम जो जरूरी है नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम के लिए, वो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान के लिए जरूरी नहीं। तो हर चीज राज्य को बाध्यकारी ना हो, राज्य की आवश्यकता के हिसाब से स्कीम
बने और ये राज्यों के ऊपर छोड़ दें कि कौन सी लागू करना, कौन सी नहीं लागू करना। एक फ्लेक्सी फंड हो, मतलब राज्य कम से कम अपनी मर्जी से अपने राज्य की जरूरत ध्यान में रखते हुए उस पैसे को खर्च कर पाए, ये अधिकार हो। फिर एक हमने सिफारिश की थी कि फंड 3 महीने में रिलीज होना चाहिए। नहीं, अक्सर होता ये कि पहले तो काम होता नहीं है और बाद में जब 31 मार्च आता है तो पैसा फेंका जाता है, जल्दी खर्च करो, जल्दी खर्च करो, तो उसमें पैसा ठीक ढंग से खर्च नहीं हो पाता। ऐसी अनेकों सिफारिशें मैंने की थी, उसके बारे में भी चर्चा।